कभी हंसी तो कभी गम दे जाती है। क्या है जिंदगी, फिर यही रह जाती है। आखिर क्यों हर बार सिर्फ बातों से रुला जाती है। दुनिया के चक्कर में फिर फंसा जाती है। बदलती इन घटाओं को अपना साथी बता जाती है। बदलते चेहरों से खुद को और मुश्किल बना जाती है। क्या है जिंदगी, फिर यही रह जाती है।